पहन कर एक लिंग को नमस्कार, चल पड़ा वीर चल पड़ी साथ, जो कुछ सेना थी लघु अपार। घन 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 गरज उठे रणवाद्य सूरमा के आगे, जागे पुश्तैनी साहस बल वीरत्व वीर उर के जागे। सैनिक राणा के रण जागे, राणा प्रताप के प्रण जागे, जौहर के पावन क्षण जागे, मेवाड़ देश के व्रण जागे। जागे शिशोदिया के सपूत बापा के वीर बबर जागे, बरछे जागे भाले जागे, खन खन तलवार तबर जागे। कुंभलगढ़ से चलकर राणा हल्दी घाटी पर ठहर गया, गिरि अरावली की चोटी पर केसरिया झंडा फहर गया। प्रणवीर अभी आया ही था अरिसाथ खेलने को होली, तब तक पर्वत पथ से उतरा पुंजा ले भीलों की टोली। भैरव रव से जिनके आए रण के बजते बाजे आए, इंगित पर मर मिटने वाले वह राजे महाराजे आए। सुनकर जय हर हर सैनिक रव वो अचल अचानक जाग उठा, राणा को उर से लगा लिया चिर निद्रित जग अनुराग उठा। महाराणा की सेना ने पर्वत पर छावनी तान दी तो सदियों से सोया हुआ पर्वत भी जाग उठा। वो भी कहता था अंबर से मेरी छाती पर रण होगा, जननी सेवक उर शोणित से पावन मेरा कण कण होगा। पाषाण हृदय भी पिघल पिघल आंसू बनकर गिरता झरझर, गिरिवर भविष्य पर रोता था जग कहता था उसको निर्झर। महाराणा का मातृभूमि के लिए प्रेम देखकर पर्वतों के पत्थर मोम की तरह पिघल गए और झरनों का आकार लेकर बह निकले महाराणा के पांव धोने। वो लिखता था चट्टानों पर राणा के गुण अभिमान सजल, वो सुना रहा था मृदु स्वर से सैनिक को रण के गान सजल। वो चला चपल निर्झर झरझर वसुधा उज्ज्वाला खोने को, या थके महाराणा पद को पर्वत से उतरा धोने को। राणा पर्वत छवि देख रहा था उन्नत कर अपना भाला, थे विटप खड़े पहनाने को लेकर मृदु कुसुमों की माला। पूरी प्रकृति महाराणा को सम्मोहित होकर देख रही थी। पर्वत ये सोचकर आनंदित थे कि उनकी छाती पर राजपूत वीरों के खेमे गड़े हैं। झरने महाराणा के पांव धुल के धन्य हो रहे थे, वृक्ष फलों से लदी डालियां झुकाकर अपने वीर पुत्रों को नमन कर रहे थे और फूलों की लताएं राजपूतों के गले से लिपटने के लिए व्याकुल हुई जा रही थी। लाली के साथ निखरती थी पल्लव पल्लव की हरियाली, डाली डाली पर बोल रही थी कुहू कुहू कोयल काली। निर्झर की लहरें चूम चूम फूलों के वन में घूम घूम, मलयानिल बहता मंद मंद बौरे आमों में झूम झूम। उड़ उड़ गुलाब पर बैठ बैठ करते थे मधु का पान मधुप, गुनगुन गुनगुन गुन कर करते राणा के यश का गान मधुप। भौरे गुनगुना कर राणा का यश गा रहे थे, तरु तरु पर बैठे मृदु स्वर से गाते थे स्वागत गान शकुनी, कहते ये ही बलिवेदी है इस पर कर दो बलिदान शकुनी। शकुनी यानी पक्षी, वो भी क्षत्रियों के लिए स्वागत गान गा रहे थे और बलिदानियों का आह्वान कर रहे थे। पूरी प्रकृति वीरत्व का उत्सव मना रही थी। केसर से निर्झर फूल लाल फूले पलास के फूल लाल, तुम भी बैरी सर काट काट कर दो शोणित से धूल लाल। तुम तर्जो तर्जो वीर रखो अपना गौरव अभिमान यहीं, तुम गर्जो गर्जो सिंह करो रणचंडी का आह्वान यहीं। खग रव सुनते ही रोम रोम राणा तन के फरफरा उठे, जर्जरा उठे सैनिक अरि पर पत्ते पत्ते थरथरा उठे। तरु के पत्तों से तिनकों से बन गया यहीं पर राजमहल, उस राजकुटी के वैभव से अरि का सिंहासन गया दहल। बस गए अचल पर राजपूत अपनी अपनी रख ढाल प्रबल, जय बोल उठे राणा की रख बरछे भाले करवाल प्रबल। राणा प्रताप की जय बोले, अपने नरेश की जय बोले, भारत माता की जय बोले, मेवाड़ देश की जय बोले। जय एक लिंग जय प्रलयंकर शंकर हर हर, जय हर हर गिरि का बोल उठा कंकड़ कंकड़ पत्थर पत्थर। धीरे से दिनकर द्वार खोल, प्राची से निकला लाल लाल, गहवर के भीतर छिपी निशा, बिछ गया अचल पर किरण जाल। शत्रु की प्रतीक्षा करते करते सवेरा हो गया। सन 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 चला पवन, मुरझा मुरझा कर गिरे फूल, बढ़ चला तपन चढ़ चला ताप, धू धू करती चल पड़ी धूल। तन झुलस रही थी लू लपटे, तरु तरु पद में लिपटी छाया, तर तर चल रहा पसीना था छन छन करती जग की काया। पड़ गया कहीं दोपहरी में वो त्रिषित पथिक हुन गया वहीं, गिर गया कहीं कण भूतल पर वो भूभूर में बुन गया वहीं। जेठ का महीना
ऐसी प्रचंड गर्मी थी कि जिसे सूरज की किरण छू जाए वो भस्म हो जाता था। विधु के वियोग से विकल मूक नभ जल रहा था अपार। उर जलती थी धरती तवा सदृश, पथ की रज भी थी बनी भौर। धरती तवे की तरह जल रही थी और रास्ते की धूल भी अंगारों में बदल चुकी थी। हर ओर नाचती दोपहरिया मृग इधर उधर थे टौक रहे। जन भिगो भिगो पट ओढ़ ओढ़ जल पी पी पंखे हौंक रहे। रवि आग उगलता था भू पर, अदहन सरिता सागर अपार। कर से चिंगारी फेंक फेंक जग फूंक रहा था बार बार। गिर के रोड़े अंगार बने, भूनते थे शेर कछारों में। इससे भी ज्वाला अधिक रही उन वीर व्रती तलवारों में। सिर्फ क्षत्रिय ही नहीं, मेवाड़ की रक्षा के लिए भील भी बलिदानियों की कतार में आ खड़े हुए। आतप की ज्वाला से छिपकर बैठे थे संगर वीर भील। पर्वत पर तरु की छाया में थे बहस कर रहे रणधीर भील। उन्नत मस्तक कर कहते थे ले लेकर कुंत कमान तीर। मां की रक्षा के लिए आज अर्पण है यह नश्वर शरीर। हम अपनी इन करवालों को शोणित का पान करा देंगे। हम काट काट कर बैरी सिर संगर भू पर बिखरा देंगे। हल्दी घाटी के प्रांगण में हम लहू लहू लहरा देंगे। हम कोल भील, हम कोल भील, हम रक्त ध्वजा फहरा देंगे। ये कहते ही उन भीलों के सिर पर गौरव रणभूत चढ़ा। उनके उर का संगर साहस दूना तिगुना चौगुना बढ़ा। इतने में उनके कानों में भीषण आंधी सी हहराई। मच गया अचल पर कोलाहल, सेना आई सेना आई। मान सिंह की सेना आ पहुंची। सेना भी ऐसी कि ना पहले कभी देखी गई न सुनी गई। निकट बस गया मान, बज उठा दमामा दम दम दम। गड़ गया अचल पर रण निशान। भीषण रव से रणडंका के थर थर अवनी तल ठहर उठा। गिर गुहा कंदरा का कणकण घनघोर नाद से गैर उठा। बोले चिल्लाकर कोल भील तलवार उठा लो बढ़ आई। मेरे शूरों तैयार रहो मुगलों की सेना चढ़ आई। एक तरफ 80,000 की मुगलिया फौज, दूसरी ओर राणा के सिर्फ मुट्ठी भर रण बाकुरे, जिनमें शामिल थे 3,000 राजपूत, 500 अफगान, 100 हाथी और 1,000 भील। चमका चमका असी बिजली सम रंग दो शोणित से पर्वत कण। जिससे स्वतंत्र रह रहे देश दिखला दो वही भयानक रण। हम सब पर अधिक भरोसा है मेवाड़ देश के पानी का। वीरों निज को कुर्बान करो, है यही समय कुर्बानी का। जो हो जागृति में स्वप्न तुरिया में, जिस दिन के लिए जन्म भर से देते आए रण शिक्षा हम। वो समय आ गया करते थे जिसकी दिन रात प्रतीक्षा हम। अब सावधान वीरों हो जाओ सावधान। बदला लेने आ गया मान, कर दो उससे रण घमासान। सुनकर सैनिक तनतना उठे, हाथी है दल पनपना उठे। हथियारों से भिड़ जाने को हथियार सभी झंझना उठे। गनगना उठे सातंक लोग तलवार म्यान से कढ़ते ही। शूरों के रोए फड़क उठे रण मंत्र वीर के पढ़ते ही। राजपूतों और भीलों की नसों में रक्त इस कदर खौला कि भाप बनकर उड़ गया। अब उनके शराहों में रक्त नहीं ज्वाला बह रही थी। क्या हुआ जब ये रक्त ज्वाला हल्दी घाटी में धू धू करके भभर उठी, ये कहानी अगले अंक में।